सत श्री अकाल दोस्तों, चैनल WK न्यूज़ उत्ते तुहाडा सारिਆਂ ਦਾ स्वागत करते हैं। तो अज गल करांगे जिस वीडियो के विच अज दोपहर तो बाद मौसम किस तरह का रहने वाला है तो किहड़े इलाकों के बदल भारी बदलबाई तो लैके तो किहड़े इलाके खुश्क देखने को मिल सकते हैं। सारी जानकारी तुहाडे नाल साझी की जाएगी। तो जेकर तुसीं चैनल उत्ते नवे हैं तो चैनल सबसक्राइब जरूर कर लिओ तां जो तुहानूं मौसम संबंधी समय समय पर अपडेट मिलती रहेगी। सो गल करते अज दोपहर तो बाद मौसम का तो साफ तो बदलबाई दरम्याने रूप के टुटवें रूप के देखने को मिलेगी। सो मौसम में थोड़ी हलचल होने के आसार देखते नज़र आ रहे हैं। तो पूर्वी पासों भारी बदलबाई तो मीह के बदल बने हुए हैं। तो इन्हों के नाल लगते खेतर जिमें रूपनगर मोरिंडा की गल करिए तो बदल के अंडर आ चुके हैं। तो यह खेतर बाकी नाल लगते चंडीगढ़ राजपुरा सरहिंद खन्ना माछीवाड़ा दोराहा तो लुधियाना तो इन्हों के नाल लगते खेतों के टुटवें रूप के बदलबाई तो धुप्प देखने मिल सकती है। बाकी अगे गल करिए जो इलाके दक्षिण वाल पैंदे ने जिमें कि सिरसा तोड़ा गुरखपुर फतेहाबाद इन्होंने इलाकों के भी आपको टुटवें रूप के बदलबाई देखने को मिल सकती है। सो बाकी अगे गल करते कुछ इलाके हैं जिथे कि धुप्प तो तेज़ गर्मी के माहौल बनया होया है तो मौसम खुश्क ही बनया होया। तो वो इलाके हैं फाजिलका मुक्तसर साहिब मोगा जगराओं तो कुछ इलाके उत्तर वाल पैंदे हैं सुल्तानपुर नकोदर तो इन्होंने इलाकों के पूरी गर्मी का माहौल बनया होया। तो तापमान 38 तो 39 डिग्री के देखने को मिल सकता है। तो मौसम तो बाकी अगे रहिंदे पंजाब के इलाके टुटवें रूप के बदलबाई बनी हुई है। तो तापमान में वाधा होगा तो गर्मी का जोर बढ़ेगा। तो बाकी आने वाले 48 घंटे या उस तो बाद भारी मीह आपको देखने को मिल सकता है। तो उसकी वीडियो तुहाडे लई लैके हाज़र होवांगे समय समय पर। तो चैनल तुसीं सबसक्राइब जरूर कर लिओ। धन्नवाद।